बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाएंगे कहवा। पेट दर्द, बदहज़मी, मीज़े के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है। इसके लिए हमें चाहिए 2 से 3 कप लिया है हमने पानी। इसमें ऐड करेंगे 4 टुकड़े हम अदरक के, दालचीनी, सब्ज़ पुदीना, 1 टीस्पून इसमें अजवाइन, 1 टीस्पून इसमें हम सौंफ ऐड करेंगे और अब ढक देंगे 2 से 3 मिनट के लिए। अच्छे से उबाल आ जाए फिर इसमें 1 चुटकी पत्ती ऐड करेंगे, शुगर ऐड करेंगे और आप भी इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। खुदा